नमस्कार, मैं राजन कुमार जानकी रामराज चैनल में आप सभी का स्वागत है। आखिर दिवाली के समय में सर्दी और खांसी किसी किसी को बुखार क्यों आ जाता है? तो दिवाली के समय में लोग देखिए इधर सर सफाई जो धूली वगैरह निकलता है ये बहुत ही एकदम है सो पतला डस्ट होता है और पतला डस्ट के चलते वो नाक में फेफड़ा में सब जगह जम हो जाता है और जमने के चलते वही बलगम के थ्रू बाहर निकलता है। किसी किसी का सर्दी है सो बढ़ा हुआ रहता है, किसी को बुखार भी और किसी को खांसी, किसी का सर दर्द और कुछ मौसम चेंज होने का असर भी रहता है मेरे दोस्त। धन्यवाद।